हाँ जी गाइस, तो आज हम एक और नए लोकेशन पर आए हैं। तो यहाँ पे हम लगाएंगे कैंप। भाई आज हमारे कैंप में क्या ही चीज बनने वाली है। हम चीज वगैरह लेके आए, सोच के बताओ क्या बनाने वाले हैं। पहले कैंप लगाते हैं। और वेदर देखो भाई, उधर देखो भाई, बारिश होने वाला है। भाई ये देखो क्या सीन लग रहा है। ये हमारी टीम यहाँ पे बैठी हुई है। फटाफट कैंप लगाते हैं। कैंप लगाते लगाते बातें करते हैं और आपको बताते हैं हम क्या लगाएंगे, यानी क्या बनाएंगे खाने में। तो आज भाई आपको दिखाएंगे आज टेंट कैसे लगता है, थोड़ा फनी वे से। वाह वाह। एक रोल टिप्पा है तो फिर काली टिप्पा कितने है? वो भी बिछाइए। यहाँ पे टेंट लगेगा ना। जैसे उस दिन अश्मी ने बिछाया था कैंप के साथ ही चटाई बिछाई नहीं थी उस दिन, वैसे ही बिछाते हैं। ले इसको संभाल के रखियो बैग। क्या भी रहते ना तेनों इधर आ जा तो लगा दो। हाँ लगा अंदर लगाने पहले संतरा वाला बोल ये करना राहुल की मुस्कुराहट का कारण पता क्या है? मेरी सहेली अगे ना बोल दो, जान लेती ही नहीं। और बिना कट तो मैं बनना वीडियो। उस दिन ना इन्होंने पता क्या बोला थी, कैंप लाया सीगा राहुल की भी ना एक सहेली है कहीं उसके साथ तो नहीं लग गया जब मैं लकड़ा लेने गया सीगा ती आटा गुंदे गुंदे कह नहीं रहे सीगे। और इलास्टिक काटन राहुल की ना एक सहेली है गाइस, इतना पागल हुआ पड़ा है ना उसके चक्कर में, क्या नहीं है बताऊं। नहीं है, ऐसा बंदा नहीं देखा मैंने इतना सिंगल पागल। हूँ मैं, बहुत सिंगल। सिंगल कोई ना, तेरी उसके पास भेजता हूँ वीडियो, फिर तेरे को बताएगी सिंगल है कि तुम मिंगल। मेरी है पर्सनल सहेली है, वही बात कर रहा हूँ उसके मैं। उसके सिवा मैं किसी और के पास नहीं जाता, बाकी सब मेरी बहन है जितनी भी लड़की। अरे ये कब से हो गया? जो भी मेरी वीडियो देख रहा है सब मेरी बहनें हैं, मेरी सहेली एक ही है, वो भी शायद देख रही होगी। इज्जत करा करो लड़कियों की। तो गाइस हमारा सेटअप तो रेडी हो चुका है। तो यहीं पर मैंने टेबल कुर्सी लगा दिया है। तो यहाँ पे ये कैंप है। तो एक चीज़ बताता हूँ भाई, राहुल हमेशा हमारे कैंप में सामान कुछ ना कुछ भूल जाता है। सवेरे क्या भूला था, अभी वो पैन भूल गया। और वो चाय बनाने वाला वो स्टील भूल गया। तो सोच रहे इसको भेजूं ना भेजूं। हमारे पास कुकर भी पड़ा है, बड़ी कढ़ाई भी पड़ा है। तो देखते हैं आज हमारा चाय कुकर या इस पतीले में बनेगा बड़े से। तो राहुल कैसा लग रहा है सामान भूल के? भूल के तो थोड़ा मुझे टेंशन नहीं है, मैं तो मैनेज कर लेता हूँ। नहीं, सामान भूल के वैसे कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है। वाह वाह जी वाह, क्या स्माइल है आपकी, सामान भूल के। तो हाँ जी, आज हमारे कैंप में क्या बनने जा रहा है? पिज्जा पिज्जा? कौन सा? इतना रो के क्यों बता रहे हो? ब्रेड पिज्जा ब्रेड पिज्जा। एक्साइटेड पूरा? हाँ, खुश ब्रेड नहीं हो? ब्रेड पिज्जा नहीं बन रहा, फिर कुछ अच्छी सी यूनिक सी चीज बन रही है। क्या? सोचो क्या बन रही है, क्या बन रही भाई? बताओ पूछो। ये शेफ है ना हमारे, पुराने शेफ तो यही हैं। हाँ, ये तो अभी शिमला मिर्च काट रहे भाई। ये तो मेरे को भी नहीं बता रहे क्या बनने वाला। मैं बता देता हूँ। क्या बनेगा? आज बनेगा हमारा चीज गार्लिक टोस्ट। चीज गार्लिक टोस्ट। हाँ जी। तो भाई
बाकी कंफर्म किसी का नहीं है कुछ। देखते रहना क्या बनने वाला हमारे कैंप पे। इतने हम तो आपको छोटे छोटे व्यू टेक दिलाता हूँ बढ़िया बढ़िया सा। आज तो भाई मच्छर बहुत ही ज़्यादा लड़ रहे हैं, तो मैंने चील के पेड़ के वो बरूदा इकट्ठा कर लिया। अब थोड़ा सा धुआं करते हैं ताकि मच्छर भागे। बहुत तंग परेशान कर रखा है यहाँ पे तो। चल जा। भाग। तो बुझ जाएगी लग रहा है। बुझन तो बाद जेड़ा धुआं निकलेगा फिर मच्छर भज जाएंगे। अब फूक मार दो उसमें, थोड़ा पानी छिड़को नहीं तो। ओ यार बुझ जाएगी तो, बुझ जाएगी। कितनी तेज आग लग जाती है ना यहाँ उसमें। भाई आग देखो कितनी तेज। इसमें तो पिज्जा बन जाए हमारा कुल्हड़ का। इसमें 2-3 वो चीड़ चीड़ डाल दो ना, वो चीड़ से। और एक राख ही राख हो गया हमारे टेंट के पास। पानी डाल दो, तभी बोल रही हूँ, धुआं तभी होगा। पानी डालो इसमें। राहुल मेरी बात सुनो। शायद जी आपने क्या क्या कटिंग कर लिया? मैंने मतलब की तैयारी करी है। ये देखो इन्हें शिमला मिर्च प्याज टमाटर की कटिंग हो चुकी है। वो आप क्या बना रहे हो? आप पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न। तो अब पॉपकॉर्न की तैयारी हो रही है। पैरी पैरी पॉपकॉर्न्स। पैरी पैरी पॉपकॉर्न। भाई पीछे तो आग लग गई तगड़ी वाली। डर गए बच्चे डर गए। ये हमारे पॉपकॉर्न अंदर डाल दिए। अब देखना कैसे फूलेंगे ये। इसमें भी ऑयल रहता है ना? हाँ इसमें इसमें घी भी डालते हैं, मक्खन भी डालते हैं, इसमें ऑयल होता है, इसमें हल्दी होता है, नमक डालते हैं थोड़ा सा। ये वाला फ्लेवर है, आप देख ही सकते हो। ये हमने खरीदा था दुकान से। कितने रुपए का खरीदा था? 10 रुपए का था। 10 रुपए का ये क्या पता 10 का कितने का। पैरी पैरी भी डाल दिया भाई। वाह जी वाह। बंद करके रखना है ऐसे। हिलाना है ना ऐसे। तेज आंच नहीं है ना वो। इसमें जैसे गुल्लक में सिक्के डालने की आवाज नहीं आती, और वैसी आवाज आएगी इसमें। पक्की बात है। चेक करो, इसकी वॉइस सुनाओ। आवाज आने लगी सच्चे में। ये देखो लाता रुको। पापड़ फंस गए। आ रही है गुल्लक वाली आवाज। तो हमारा पॉपकॉर्न बनके रेडी हो चुका। ओ भाई एक टेस्ट करूं मैं? आह लाजवाब। अब पता क्या करो, पॉपकॉर्न तो हमारे तैयार हो गए हैं। हम्म। अब फोन में हमारा ब्लॉग लगा लो और साथ में पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न खाना। तो ये आप क्या कर रहे हो? ये अब हम बना रहे हैं पिज्ज़ा ब्रेड। हाँ जी, सबसे पहले हम इसमें लगा रहे हैं पिज़्ज़ा सॉस, जो बेस होता है, आप सबको पता ही होगा। देखो हम घर पे भी तो ट्राई करते हैं। ये लो, अब हमने लगाई इसमें पिज़्ज़ा सॉस।
ठीक है। और फिर अब इसमें हम वेजीज डाल रहे हैं। वेजीज मुझे तो बहुत पसंद है, आपको पता नहीं पसंद है या नहीं। अब इसमें हमने ये डाल दिया और हमने ये देखो काफ़ी बना लिया, अपने ब्रेड रेडी कर लिए। पर इसमें ना हमें थोड़ा सा, मेरे को ना मतलब गार्लिक बहुत पसंद है, तो मैं इसलिए गार्लिक जरूर डालूंगी अपने ब्रेड पे। इन दोनों का तो पता नहीं इनको खाना है, आपको खाना है गार्लिक वाला पिज़्ज़ा? अगर गार्लिक नहीं होगा तो फिर उसका मतलब ही क्या रहा? चिल्ली गार्लिक रोस्ट। मैं यहाँ पे गार्लिक काट रही हूँ, ब्रिक ब्रिक, बिल्कुल महीन गार्लिक काटो, मुझे ना अच्छा नहीं। पूरा बारीक बारीक गार्लिक क्या कहते हैं, लहसुन को काटना है। ये हमें ना ये वाली चीज मिली है, ये कौन सी चीज़ है? होती तो वही है बट एक क्रश्ड होती है, एक अनक्रश्ड होती है। ये अनक्रश्ड वाली है, ये साबुत। अब इसको ना हमें खुद ही छोटे छोटे पीसीस करने पड़ेंगे, देखो। स्मेल क्या आ रहा है? तो इसका टोस्ट तो क्या कहते हैं, टॉपिंग वगैरह पाके तैयार तो कर चुका है। बाकी अब ऊपर से हल्का सा छिट्टा देते हैं ऑरिगेनो का, फिर इसको टोस्ट करते हैं देसी स्टाइल। चिली नहीं डालना इसमें? है चिली? चिली डाल तो दिया, कैप्सिकम है और रेड चिली सॉस। नहीं नहीं, चिली वो ही तो है। वो बाद में डालेंगे, बाद जब में? पक जाएगा ना तब उसके बाद डालेंगे। चलो ठीक है। छुप तो बिल्कुल ढक दे, सीधा करना है। ये मैं रखता, कंफर्टेबल बैठ रहा है बस। तो कितनी देर हमने वेट करना है? 5 मिनट। 5 से 6 मिनट लगेंगे। 5 मिनट वेट? हाँ बन के रेडी हो जाएगा। बस, तब तक हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद आपको कुछ दूसरा टैग दिखाते हैं, तब तक हमारा पिज्जा तैयार हो जाएगा। वाह। ये तो फिर इकट्ठा करना पड़ता है, तीनटा बनाएंगे बस, चारों बनाना लाए। बुलान लग जाते हैं। मैंने बनाया से कुकर पे पिज्जा बनाया सीगा। गाइस मैं आपको ना एक फ्रेम में 4 तरह के बादल दिखाता हूँ, देखना। सबसे पहले नीला बादल, चिट्टा बादल, ऑरेंज बादल। तो ये गैस करो कौन सा बादल। तो ये देखो चारों तरफ अलग अलग रूप के बादल है भाई। इस तरफ कुछ और रंग के हैं, इस तरफ कुछ और रंग के हैं, इस तरफ कुछ और रंग के, बीच में कुछ और। भाई क्या खूबसूरत लग रहा है भाई। तो कमेंट सेक्शन में बताओ किसने ऐसे बादल देखे घेरे हुए चक्करों में। क्या मस्त लग रहा है भाई, मजेदार। तो हमारा पिज्जा दिखाना एक बार उठा के, कितना बना है? अभी पक रहा है। पक रहा है, बन रहा है, बन चुका है वैसे, बन चुका है। ले आओ रख देते हैं। ये जो ले आया था गैस दूजा। दोस्तों पहले ना हम इससे मेल्ट कर रहे थे, दिखा, इससे तेज बॉन्ड, आपको पता है आग तेज पकड़ती है। तो ये टूट चुका है। अब इसको मेल्ट करने के लिए दूसरा जुगाड़ करना पड़ेगा। ऐसे करके जलाना पड़ेगा। यही हमारे सभी एक्सपेरिमेंट आज फेल हो रहे हैं। आज पता नहीं हमारे नसीब में पिज़्ज़ा है कि नहीं है। तो मुश्किल से 2 ही बने हैं गिनती के, ये तो बन चुके हैं 2। अब बनाने जा रहे हैं कॉफ़ी। तो आज बड़ा सैड वाला डे है हमारे लिए, क्योंकि आज पहली बार प्रॉपर तरीके से, जिस तरीके से हम चाहते थे बनाने के लिए, वो नहीं बन पा रहा। तो मेहनत नहीं छोड़ेंगे, हार नहीं मानेंगे। नेक्स्ट टाइम बेटर टाइम, यानी बेटर
क्या बोलना था? नेक्स्ट टाइम हम अच्छे तरीके से बना के दिखाएंगे, क्योंकि आपको रोज दिखाते ही है, तो एक दिन नहीं बना तो क्या हुआ। आज थोड़ी गलती हो गई, मिस्टेक हो गई। मिस्टेक होगी, थोड़ा प्रॉपर सामान ही लेके आए। ये शेफ का दिमाग कुछ और था, वो शेफ का दिमाग कुछ और था। कहते हैं ना, अगर दो बंदे के दिमाग अलग अलग हो तो बीच में काम गड़बड़ वाला होता है। एक का नहीं। दिमाग हो प्रॉपर तरीके से तो वो अपने दिमाग लगा के चलाता है। हमारा कुछ सिलेंडर खराब हो गया बीच में, सिलेंडर खराब होने की वजह से। सिलेंडर खराब नहीं हो, वो वाला खराब हाँ। हुआ है, वो खराब हो चुका है। चलो कोई बात नहीं, क्योंकि उससे पकाना था ना, उससे प्रॉपर आग की फ्लेम लगती, भाई क्या पकना। चलो आपको व्यू दिखाता हूँ, ये व्यू व्यू देख के नज़ारे लो आप। क्या खूबसूरत लग रहा है भाई, मज़ेदार। हाय हाय क्या बादल है भाई, पीले से। उधर बादल गरज रहे हैं, ओए ओए होए, बिजली भी गरजा भी, देखा आपने? ये क्या खूबसूरत लग रहा है। ये आप काले बादल आ गए। हम निराश ना हो, राहुल ने भाई एक उम्मीद की किरण जगा दी हमारे लिए कैंप पे। वाह जी वाह। आपको पता है शेफ जो होता है कुछ ना कुछ कारीगरी दिखाई देते हैं। तो मैं निराश हो गया था, राहुल कहता नहीं कुछ ना कुछ मैं एक्सपेरिमेंट कर ही दूंगा। तो हम मैगी का पैकेट लेके आए थे, तो राहुल अब बनाने जा रहा है। उसके मुंह से ही सुनते क्या बना रहा है। हाँ जी। सो आप यहाँ पे मत सोचो कि हम वीडियो को यहीं पर एंड कर देंगे, लेकिन हम वीडियो में बहुत ही ज़्यादा अच्छा माइंड ब्लोइंग लाएंगे, ठीक है। तो अब हम मैगी के साथ कुछ ब्रेड की एक्सपेरिमेंट बना रहे हैं, तो आप देखते रहिए, उसकी आपको एंड में बताएंगे क्या बना रहे क्या नहीं। ये देखो, इसी ने खराब किया हमारा। इसी ने चीज ब्रेड को क्या कहते हैं, क्या बनाया था हमने अभी? ब्रेड टोस्ट, चिल्ली गार्लिक टोस्ट। चिल्ली गार्लिक टोस्ट। इसी ने खराब किया जो हंस रही है। खा भी लिया इसने। नहीं, मैं पता क्यों हंसी। बस तो बंद कर दो, बंद कर दो, बाकी आपको बताते आगे। इसने इसमें क्या क्या डलेगा अब? इसमें बस मैगी मसाला है, कुछ इसमें सब्जियां वगैरह ऐड करेंगे, तो फिर आपको उसके बाद दिखाते हैं। ब्रेड भी कह रहे थे, ब्रेड भी डलेगा इसमें? ब्रेड नहीं डलेगा, ब्रेड के ऊपर मैगी डलेगा, अच्छा। ठीक है। ब्रेड के ऊपर मैगी डलेगी, मैगी डलने के बाद फिर उसको दोनों तरफ से सेका लगाया जाएगा, फिर उसकी अच्छी सी कटिंग होगी, फिर प्लेटिंग होगी, साथ में टमाटो केचप ग्रीन सॉस। भाई माइंड ग्लोइंग। मैगी बन के रेडी हो चुकी है। वो पानी वाली मैगी है? पानी वाली है, इसको ना पकाया नहीं जाता, इसको बॉईल करा जाता है बस। अच्छा। इसमें जो मसाले हैं ना सारे। पानी का क्या करोगे फिर? हैं पानी का? पानी का दो चीज़ें हो सकती है, चाहे पानी इसको सैंडविच के साथ इसको सूप बनाकर भी पी सकते हो, पानी इसका बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो अब आप क्या करोगे, फेंकोगे या यूज करोगे? हम तो फेंकेंगे नहीं भाई, हम तो यूज़ करेंगे। सो गाइस मैगी तो हमारी तैयार हो चुकी है। तो मैगी को हमने बॉईल कर लिया था, इसमें ना ज़्यादा कुछ नहीं डाला था, मैंने मसाला डाला था जो मैगी मसाला होता है वो डाल के इसमें, तो साथ में मैंने इसे थोड़ा सा पका लिया है। अगर मैं मैगी पानी साथ पे सुखा देता ना तो फिर ये थोड़ा सा गल जाता, इसीलिए मैंने सुखाया नहीं, इसे हल्का सा बॉईल किया। अब इसमें मैंने थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स ऐड करना है, आपको स्पाइसी जितना खाना है उतना डाल सकते हैं आप, हम तो देखो कम ही खाते हैं। तो इसमें थोड़ा सा ओरिगेनो, बिल्कुल लो। पता है होते सापू भी नहीं जेड़े रास्ते से नहीं जाना है। अब इसमें हम मैगी ऐड कर रहे हैं, ठीक है। मैगी ऐड करने के बाद ये ब्रेड है ना, ब्रेड को साथ पे कवर कर देंगे, ठीक है। देखिए इस पे थोड़ी सी कैप्सिकम आ जाए तो आए है टेस्ट ही अलग आ जाएगा। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी बन रही है, पहली बार खाई होगी आपने इसकी रेसिपी। पूरी वीडियो देखकर जाना, फिर पता लगेगा क्या डाला है इसमें। क्या हंस रही है तू, क्या हंस रही है? हैं? क्या हंस रही है? कुछ मिला तेरे को? कह रहा पता नहीं कैसा मेहनत बना, कर रहा है वो, तेरे तेरा हंस थोड़ी ना रहा। पता नहीं कैसा बनाएगा। राहुल के सर के ऊपर का मौसम देखो भाई, क्या ही खूबसूरत लग रहा है भाई, क्या ही बेहतर खूबसूरत। चला हूँ गैस चला, चल रहे पे इसको बंद। पकड़ इसको, पकड़ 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 जल्दी पकड़, अभी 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 मत उठा मुझे, ना उठा दे। रुक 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 रुक, चिपक गया। चिपकेगा। चिपक गया, खराब हो गया। नहीं खराब तो नहीं होया, कल ना
ਇਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ सेक कट कर यार पहले ਘੱਟ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਭਰਾਵਾ दे छोड़ दे ਇਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਬਾਤਾ ना प्रेस कर रहे एक्सपेरिमेंट, देखते हैं क्या बन के आता रिजल्ट। पैन नहीं लेके आया ना, तो इसलिए दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। ये चुप मेरा तो ऑनलाइन हो गया हाँ से यार कुछ ही अगला ने बेचारा तो तो भाई राहुल की इतनी मेहनत करने के बाद हमारा आखिरकार ब्रेड चीज वाला, ब्रेड कौन सा था ये? ब्रेड चीज अपना मैगी ब्रेड है मैगी ब्रेड चीज। चीज मैगी ब्रेड चीज मैगी ब्रेड और अपना क्या कहते हैं साथ में ग्रीन चटनी और रेड सॉस टमाटो। तो रेडी हो चुका है, आप देख ही सकते हो, आप लग रहा है असली कारीगर। तो ये पॉपकॉर्न भी हमने बनाया था, ये कॉफ़ी ये मैं अपनी वाली तो पी गया। तो ये कुछ ऐसा कुछ आउटपुट है, खाते हैं आपको रिव्यू बताते हैं। तो कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते ही रहते हैं हम ना, ये नहीं बना तो वो सही, वो नहीं बना तो ये सही, बना ही देंगे। पर खाएं फिर, चलो खाते हैं। चलो आ जाओ। हम्म तो भाई खाना पीना हो चुका है, तो ये वाला व्लॉग हम यहीं पर एंड करते हैं। तो क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर देख लेना। और सॉरी थोड़ा सा ये फनी व्लॉग भी हो गया, और बनाना कुछ चाहते थे बन कुछ और गया, करना कुछ चाहते थे हो कुछ और गया। कहते हैं ना लाइफ में हम कुछ करते हैं, करने की कोशिश करते हैं, बन कुछ और जाता है। वही हमारे साथ आज भी एक्सपेरिमेंट हो चुका। आज हम बनाना कुछ और चाह रहे थे, बन कुछ और गया। चलो उतार चढ़ाव तो चलता रहता है लाइफ में, ये पार्ट ऑफ गेम है। तो नेक्स्ट डे मिलेंगे, बढ़िया सी ब्लॉगिंग करेंगे, बढ़िया सी हम यानी कि तड़का फड़का कोई मटके वाली चीज़ में बनाएंगे। ठीक है, कल मिलते हैं, बढ़िया सा प्रॉमिस करता हूँ, बढ़िया सा होगा। तो टाटा बाय बाय, प्यार देना, बाय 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 बाय।